जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये 2024 30 जून आज का ताज़ा शिकार और आज का न्यू शिकार। आज पहले दिन हमने शिकार किया, माशाल्लाह 2 चिड़िंगे लगे हैं। तो आप लोगों को कितना शिकार लगा प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें, और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ ही बेल का बटन दबा दें ताकि इस तरह की और अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों को सबसे पहले मिलती रहे।